हाय फ्रेंड, मेरा नाम इरशाद है और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर अचानक से आपके डेस्कटॉप का या लैपटॉप का जो साउंड है वो अचानक से चला जाता है तो हम बहुत ही आसान तरीके से कैसे उसे ठीक कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड, कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा जो लैपटॉप का जो है साउंड अचानक से चला जाता है, जो कि ना तो ऑडियो चलता है और ना ही वीडियो चलता है और ना ही हम YouTube पे कोई भी वीडियो अगर देखते हैं तो उसमें जो है जो साउंड नहीं होता, यानी कि आवाज़ नहीं आता। तो चाहे वो विंडोज 7 हो या विंडोज 8 हो या विंडोज 10 हो, ये जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ ये तीनों में वर्क करेगा। तो इसके लिए आपको ले चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे और जल्दी से आपको बताते हैं। बस आपको इतना करना है कि जो जो स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में वो स्टेप आप फॉलो करते जाइए। 100% गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपके लैपटॉप में जो साउंड ना आने का कमी था वो दूर हो जाएगा। और इस वीडियो में आप कमेंट में मुझे बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे, अब पूरा प्रोसेस आपको बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे और जल्दी से आपको बताते हैं कि हमारे लैपटॉप में जो साउंड अचानक से चला जाता है तो हम उसे फिर से कैसे ला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पे आपको डेस्कटॉप पीसी के नाम से एक आइकन दिख रहा होगा। यहाँ पे ये सभी लैपटॉप में होता ही है। तो आप यहाँ पे आके अपने माउस का राइट क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे मेजरमेंट का ऑप्शन दिखता है, आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। फ्रेंड देखिए, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके पास एक नया पेज ओपन होता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, हमारे पास एक नया पेज ओपन हुआ है। तो यहाँ पे आपको सर्विस एंड के नाम से जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप सर्विस एंड के नाम से जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, आप यहां पे एक बार क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको ये सर्विस का जो ऑप्शन दिख रहा है ये ऊपर में, यहां देख लीजिए आप फ्रेंड, यहां सर्विस एंड, यहां पे आपको 2 बार क्लिक करना है। फ्रेंड यहां पे ध्यान दें कि आपको यहां पे 2 बार क्लिक करना है। तो मैं 2 बार क्लिक कर लेता हूं। तो आपके पास यहां पे विंडोज के जितने भी फाइल होंगे आपके सामने आ जाएंगे। तो आपको वहां से सेलेक्ट करना है विंडोज ऑडियो। तो मैं जल्दी से आपको बता देता हूं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, यहां पे मेरा जो विंडोज ऑडियो का फाइल है वो यहां पे है, आ चुका है। आपको ये जो नीचे वाला जो ऑप्शन दिख रहा है विंडोज ऑडियो का, आपको नीचे वाला ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं करना है जिस पे सिर्फ विंडोज ऑडियो लिखा है। यहां पे देख सकते हैं फ्रेंड आप, जिस पे सिर्फ विंडोज ऑडियो लिखा है, आपको सिर्फ इसी को सेलेक्ट करना है। तो यहां पे हम एक बार क्लिक कर लेंगे और यहां पे आपको देखिए स्टार्ट सर्विस का ऑप्शन दिखा है। स्टार्ट सर्विस पे आप एक बार क्लिक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड आप देख सकते हैं कि हमारा जो सर्विस है वो स्टार्ट हो चुका है। आपको ये जो ब्लू कलर का जो आइकन था वो आपको पहले नहीं दिखा रहा होगा, मगर रीस्टार्ट आपको यहां पर देख सकते हैं कि लिखा हुआ हमारे लैपटॉप में आ चुका है। तो फ्रेंड, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि और भी लोग जान पाए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में होगा छोटा सा नन्हा सा बेल का आइकन, उसे भी प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आप तक जाए सबसे पहले। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए